अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दाल और आप देख रहे हैं मिस्टर अब्दाल एक्सपेरिमेंट। आज की वीडियो बैटरी चार्ज करने के लिए पावर केबल बनाने लगे हैं। ये देखिए हमारे पास ये वायर है, ये कुछ क्लिप्स हैं बैटरी को लगाने के लिए और ये छोटी क्लिप्स हैं जिसके ज़रिए हम किसी लोड को या किसी छोटी बैटरी को बैटरी टू बैटरी चार्ज करेंगे। हमारे पास 329 की वायर है, तकरीबन ये 2 फुट की वायर है। प्रोसेस शुरू करते हैं, आपको चेक करवाते हैं। हमारे पास ये बैटरी है कार वाली, पोलैरिटी के हिसाब से हम इसको कनेक्ट करेंगे। ये पॉजिटिव वाली इस साइड पे है, पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव हम लगा देंगे और नेगेटिव के साथ नेगेटिव लगा देंगे। ये वाली केबल हमने लगा ली है। ये देखिए केबल को हमने थोड़ा सा छोटा और बड़ा रखा है साइड में। ये देखिए इनका साइज थोड़ा सा छोटा रखा है ताकि अगर ऐसे भी इसको छोड़ दें तो ये आपस में टच ना हो। इस जगह पे हमने धागा या कोई आप केबल टाइप वगैरह लगा सकते हैं। फिर इसके ज़रिए हम किसी भी बैटरी को चार्ज कर सकते हैं, किसी 12 वोल्ट वाली चीज़ को रन कर सकते हैं। हमारे पास ड्रिल मशीन है, ड्रिल मशीन आपको इसके ज़रिए चला के दिखा देते हैं। जी गाइस ये देखिए हमने दोनों साइडों पे क्रोकोडाइल क्लिप लगा दी हैं। ये बैटरीज की क्लिप हैं, बैटरीज को अटैच करेंगे और ये वाली वायर जो छोटी क्लिप हैं ये बैटरी को रिचार्ज करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि हमारे पास ये 18650 बैटरी है, इसको हमने रिचार्ज करना है। 12 वोल्ट की ये बैटरी है। बड़ी बैटरी के साथ इसको अटैच कर देंगे ये वाली और इसको इसके साथ बैलेंस कर देंगे। आपको चेक करवाते हैं इसको कैसे हम यूज़ में लाते हैं। ड्रिल मशीन हमने लगा दी है। अभी इसी के थ्रू हम बैटरी चार्ज करेंगे। देखिए ये वाली साइड प्लस की है और ये वाली नेगेटिव की है। नेगेटिव को नेगेटिव के साथ लगा देंगे, प्लस को प्लस के साथ लगा देंगे। ये हमारी बैटरी चार्ज होनी शुरू हो गई है। बड़ी बैटरी का बैलेंस इसके अंदर शेयर हो रहा है। इसके ज़रिए इस बैटरी को हम चार्ज करेंगे। दिन के टाइम इसको सोलर प्लेट के साथ चार्ज कर लेंगे हम और रात के वक्त इसको इसके ज़रिए इसको चार्ज कर सकते हैं। ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।